disco. मैं तो अपना मेज़बान तैयब अली थे तुसा यूट्यूब चैनल दे बैठे थाल नाज़रीन मेरी बैक साइड ते ते खड़ी FG8 यूरो 2 न्यू मॉडल 2022 इदा पार्ट 1 भी मैं अपलोड कर चुका ते पार्ट 2 भी मैं यूट्यूब पे अपलोड कर चुका है। मैं पार्ट 3 दी शूटिंग करेंदा बेटा, अगर कहीं को पार्ट 1 देखना हो तो पार्ट 2 देखना हो उन्हां दा लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इनकी मुकम्मल तफसील भी मैं यूट्यूब पे अपलोड कर चुका, इनकी मुकम्मल रिव्यू मैं अपलोड कर चुका। तो ये भी 2022 क्या क्या चेंजिंग है, क्या क्या तब्दीली आई है वो भी मैं उनकी वीडियो मुकम्मल अपलोड कर चुका। ये तीसरी वीडियो को जो इस तरह की है कि इनकी टेस्ट ड्राइव है, कुछ चले इसमें किमें चल रहा है, इनकी को कंट्रोल भी मैं खुद करे इन गेयर आवे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कराए तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। टेस्ट ड्राइव शुरू करने पे तो चलेने पे कुछ स्टार्ट करें। असद भाई ना को बाहर का मंजर दिखाओ। दुआ करें सो कि ड्राइव चंगी रहे। जल्दी स्टार्ट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। चलती पई है। अगर वीडियो पसंद आती वीडियो हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो सो मेरी हौसला अफजाई करे सो, क्योंकि मैं पहली बार ट्रक ड्राइव करना बैठा तो मेरे नाल चाचू बैठे तो इन्हें को थोड़ा दिखा हुआ सब भाई। Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being Teach me about fucking style. losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restless
तो अब चला कर कैसे किए हैं मज़ेदार वीडियो है। इंशाल्लाह तो वीडियो पसंद आई उसे उम्मीद है। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कराए, तो चैनल पे कमेंट कराए, शेयर कराए, अगर हो सके तो दोस्तों नाल भी शेयर करे। तो मिलते हैं अगली वीडियो मिले तक अल्लाह हाफिज़। नाज़रीन वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त पड़ी, इन में वसीला ज़रूर है क्योंकि ज़्यादा मेहनत ना था, थोड़ी जी मेहनत।